दोस्तों, जब आपको एलर्जी होता है तो आपके शरीर में एक केमिकल रिलीज होता है जिसका नाम है हिस्टामिनम। हिस्टामिनम रिलीज होने की वजह से आपको अलग अलग लक्षणें देखने को मिलती हैं, जैसे आपके स्किन में खुजली होना, आँख में खुजली होना, नाक से पानी बहना, नाक में ईचिंग होना। इस समस्या को ठीक करने के लिए होम्योपैथ की एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है जिसका नाम है हिस्टामिनम। हिस्टामिनम आपको 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार 2-2 बूंद अपने जबान पे टपकाना है।